الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على الأنبياء والمرسلين خصوصا على خاتم النبيين النبي المؤيد ورسول المسدد مولانا مقتدانا أبي القاسم المحمد صلوات الله والصلاة والسلام على الأمير المؤمنين قال في شانه ضربة علي من يوم الخندق أفضل من عبادة الثقلين وعلى الحسن والحسين وتسعة المعصومين من ذرية الحسين عليه الصلاة والسلام درود بھیجے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام تر حمد زیبا اس پروردگار عالم کے لیے کہ جس کی بیش بہا نعمات تو گننے والے گن نہیں سکتے نہ شمار کرنے والے احصا کر سکتے ہیں وہ پروردگار کے جس نے اپنی نعمتوں کو اتمام کے ساتھ ہم پر نازل کیا وہ پروردگار کے جس نے نہ فقط عظیم ترین نعمتوں میں نعمت عظمیٰ نعمت ولایت معصومین جیسی نعمت بھی ہمیں نوازی اور پھر اس کے بعد اس نعمت کے حضور میں شوق بھی عنایت کیا توفیق بھی عنایت کی ترغیب بھی دی اور اس ترغیب میں فرشتۂ امام حسین اہم ترین عناصر میں سے ہیں بارہ اس موسم کو دیکھ کر حضرت اقبال کا یہ شعر یاد آتا ہے کہ تندیے باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے عزاداروں امام حسین کے جانصاروں امام حسین کے ماننے والوں کے لیے یہ حالات یہ موسم معنی نہیں لے رکھتا عزادار یہ امام حسین ایک ایسی شخص کے حضور میں کہ جو یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم تم چاہتے ہو کہ نور خدا کو اپنی پھونکوں سے بجھا دو واللہ متم نورہ خدا اپنے نور کو اتمام تک لے کر آ رہا ہے اور اس اتمام کی جانب چلنے والے ایک امید کے ساتھ امام کے حضور میں حاضری کے لیے یہاں سے حاضر ہیں اپنے امور کو انجام دے رہے ہیں اس سال ماہ محرم میں میرا موضوع امیدواری در کربلا امید گزاری در کربلا پیغامات کربلا بہت سارے ہیں بہت سارے ہیں جس کو شاہین تاری اپنی کتابوں میں اس طرح بھی نقل کرتے ہیں کہ اگر انسان یہ چاہتا ہے کہ انسان کے تمام تر فضائل تمام تر مناقب تمام تر بلندیاں تمام تر رفعتوں کو یکجا کہیں مشاہدہ کرنا چاہے تو آئے کربلا میں مقتل امام حسین پہ مقتل کربلا میں امام حسین اور ان کے اصحاب میں تمام تر خصوصیات موجود ہیں کہ جو انسان کو اوج پر کمال پر بلندی پر انسان دیکھ سکتا ہے اسی طرح شاہین داری کہتے ہیں کہ اگر چاہتے ہو کہ انسان کی پستی و ضلالت و کمی اس نہج پر دیکھو کہ انسان اسفل سافلین اولئک کل انام بلہم ازل اگر وہ بھی دیکھنا چاہتے ہو تو آؤ مقتل کربلا میں لشکر یزید اور یزید جیسوں کی صفات میں دیکھو بدترین صفات کیا حامل ہیں پیغامات کربلا میں ایک اہم ترین پیغام امید ہے امید ہے کہ جس امید کو میں اور آپ اس طرح بھی سمجھ سکتے ہیں کہ پروردگار عالم نے قرآن مجید میں 32 مقامات پر امید بخش ترین یہ تو بہت ساری لیکن مخصوصاً عرض کر رہی ہوں 32 مقامات پر امید کے حوالے سے گفتگو کی ہے اور امید کسے کہتے ہیں یہ جو میرا نفس نفس سانس سانس لینا ہے یہ جو میرے دل کی دھڑکن ہے یہ جو اس سال پھر مجھے ایام اعضا نصیب ہوا ہے یہ امید پروت خدا کی جانب سے دی جانے والی امید ہے کہ ابھی امید رکھو رحمت کے دامن رحمت بے کرا جاری اور ساری ہے امید رکھو کہ ابھی راستہ کھلا ہے آنے والے آ رہے ہیں عزیزوں
قرآن مجید میں 32 مقامات پر امید افزا آیات کا تذکرہ کیا گیا, اور پہلی مجلس میں بھی ایک آیت کا تذکرہ کیا تھا, تکرار کروں چند آیات کی. قرآن کہتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, خدا فرماتا ہے کہ ہم تمہارے تمام گناہ بخش دیں گے. تمام گناہ, جب ہم تمام گناہ کی بات کرتے ہیں اور تنہا بیٹھ کر گناہوں کی ذرا فہرست بناتے ہیں تو روح انسانی کانپ جاتی ہے, حیرت کرتا ہے کہ یہ بھی گناہ ہے, یہ بھی گناہ ہے, یہ بھی گناہ ہے. چند ایسے گناہ کہ جس کو ہم تبلیغ کے مرحلے میں بھی بیان کرتے ہوئے شرماتے ہیں کہ انسان یہ بھی کر سکتا ہے, لیکن خدا فرماتا ہے تمام گناہ بخش دوں گا الا شرک, سوائے شرک کے. عزیزوں, اس سے اپنے دامن کو بچا کے رکھیں گے. خصوصیت سے ایام عزام ہے, خصوصیت سے ایام عزام ہے. شرک کی مثال کیسی ہے, سیاہ رات میں سیاہ پتھر پر سیاہ چوٹی, جیسے سرائیت کرتی ہے سفر کرتی ہے ایسے ہی شرک دلوں میں داخل ہونے کی کوشش کرتا ہے. عزیزوں, یہ توحید کا پرچار کرنے والا گھرانہ سر مبتلے کربلا اپنا سر خدا کی بارگاہ میں رکھے ہوئے یہ بتاتا ہے کہ قل ہو اللہ احد. عزیزوں, عزیزوں عرض کروں کتنی امید بخش ترین آیت ہے. پھر کہیں قرآن یہ کہتا ہے اے میرے حبیب قل, کہہ دیجئے میرے بندوں سے. علامہ طباطبائی اس آیت کے ضمن میں فرماتے ہیں کہ جب یہ خدا فرماتا ہے عبادی, لفظ قل یا عبادی الذین اسرفوا, عبادی الذین اسرفوا, علامہ طباطبائی کہتے ہیں مومنین سے مسلمین سے خدا خطاب نہیں کر رہا, کفار سے خطاب کر رہا ہے. بندے سب خدا کے ہیں, اگر روح گردہ بھی ہیں پھر بھی خدا ان کو رزق دیتا ہے, خدا ان کا مالک ہے, خدا ان کا خالق ہے. خدا فرماتا ہے اے وہ افراد کے جنہوں نے اپنے نفسوں پہ ظلم کیا, خدا کی رحمت سے منقطع مت ہونا, یہ جو رحمت جاری اور ساری ہے. امید پروردگار عالم کبھی منقطع نہ ہونا, آ جانا میری بارگاہ میں. عزیزوں, امام پنجم امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرج. اہل عراق سے جب امام سفر کیا کرتے تھے سوال کیا امام نے کہ آپ لوگوں کے درمیان میں قرآن کی سب سے زیادہ امید افزا آیات میں سے کون سی آیات ہے. آل محمد کا طریقہ کار اگر کوئی سمجھ لیتا تو آج جدید زمانے میں غیروں سے سیکھنے کی ضرورت نہیں پڑتی. آل محمد نے سکھایا کہ تبلیغ کا انداز کیا ہو, پہلے ایک سوال رکھ دو. آج بچوں کو جب او لیولز کے مرحلے میں کیمبرج میں اور دیگر ہائی انسٹیٹیوشن میں جب پڑھانے کا انداز سکھایا جاتا ہے کہتے ہیں آپ اپنا شروع نہ کر دیں, پہلے بچوں کے سامنے ایک سوال رکھیں تاکہ بچوں کے اذہان بچوں کے ذہن ورکنگ میں شروع کریں, پہلے وہ سوچنا شروع کریں. امام فرماتے ہیں تمہارے درمیان میں قرآن مجید کی سب سے امید افزا آیات میں سے کون سی آیات ہے. سب اپنے اپنے اذہان کے لحاظ سے ذہن کے لحاظ سے بات کرتے ہیں. امام فرماتے ہیں ہم آل محمد, جب سب جواب دے لیتے ہیں پھر فرماتے ہیں ہم آل محمد سورہ والضحیٰ کی 5ویں نمبر کی آیت کو قرآن کی امید افزا ترین آیات میں سے لیتے ہیں. کون سی آیت ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم فَسَوْفَ يُوْتِيكَ رَبَّكَ فَتَرْزَا, اے میرے حبیب ان قریب ہم آپ کو اتنا نوازیں گے کہ آپ راضی ہو جائیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرج. خدا کہہ رہا ہے اپنے حبیب سے کہہ رہا ہے ہم آپ کو ان قریب فَسَوْفَ ان قریب اتنا نوازیں گے, اتنا عطا کریں گے کہ آپ راضی ہو جائیں. آپ کو معلوم ہے رضائے پروردگار علم بڑی بڑی نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت ہے. کبھی بستر رسول پر مرضات اللہ کو دیکھتے ہیں, کبھی راضیت المرضیہ کو دیکھتے ہیں. خدا کی جانب سے کتنی بڑی بڑی نعمتیں ہیں, لیکن یہ نعمتیں پروردگار عالم خدا فرماتا ہے, معصومین اس کو تصدیق کرتے ہیں, سب فرماتے ہیں کہ جب بھی خدا کوئی نعمت اتارتا ہے تو سب سے پہلے وہ نعمت گھرانے آل محمد میں اتارتا ہے, اور پھر اس کے بعد وہ نعمت بٹتی ہے ان کے چاہنے والوں میں. میں اور آپ یہاں کیسے پہنچے, کیوں پہنچے, کس کو راضی کرنا چاہتے ہیں, یہ رضائے پروردگار عالم یہ مرحلے کس کے لیے ہیں, یہ مصیبتیں مشکلات کس کے لیے اٹھاتے ہیں. عزیزوں, خدا فرماتے ہیں میرے حبیب ہم آپ کو عنقریب اتنا عطا کریں گے کہ آپ راضی ہو جائیں. رسول مقام شفاعت پر, مقام کوثر پر,
कितना खुदा से चाहेंगे कि ये उम्मत बख्श दी जाए। और हमारी उम्मीदें शफात के मरहले में रसूल खुदा और ख़ानदान अहले बैत से हैं। और यहाँ पर एक नुक्ता अर्ज़ करती चलूँ, रिवायत ये कहती है कि रोज़ महशर हज़रत अली अकबर मुकाम शफात पर इस अंदाज़ में शफात करेंगे कि ऐसा लगेगा कि तमाम शफात अली अकबर ने कर दी। बाकियों की अजीज़ों एक नहीं है, सिलसिले रहमत परवरदिगार आलम बेकरा है। इस घराने का बच्चा बच्चा अजीज़ों हम जिनसे उम्मीद लगाए, अजीज़ों उम्मीद क्या है? उम्मीद अंधेरों में जुल्मतों में कुतुब नुमा मीनारे की तरह हैं। उम्मीद के बहुत सारे अवामिल के जो इंसान को नाउम्मीद कर देते हैं, जबकि खुदा की जानिब से मुसलसल उम्मीद जारी और सारी है। अच्छा, ये उम्मीद और नाउम्मीदी के हवाले से ख़ास नुक्ता याद रखें कि उम्मीद आवर किसको होना चाहिए, नाउम्मीद किसको होना चाहिए आज के ज़माने में। सूरह माईदा की 3री आयत कि जहाँ खुदावंद आलम दुनिया के सामने इकरार करवा रहा था अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, आयत को इस कदर पुरमायने पुरमगस्तरीन आयत में से है कि हम अकमलतु लकुम दीनकुम अतममतु अलैकुम नेमती पर हमारी जोश व मवद्दत उस नहज पर पहुँचता है कि आखिरी इन जुमले को अक्सर सरफ नज़र कर देते हैं। खुदा फरमाता है जिस दिन मैंने विलायत के सबब से नेमत उज़्मा के सबब से दीन को इत्तमाम बख्शा था, मैंने उसी दिन कह दिया था काफिर मायूस है। मायूसी वहाँ है, यहाँ नहीं है। कुफार विलायत से दूर अफराद के लिए मायूसी है और है। इससे बड़ी क्या हकीकत होगी, इससे बड़ी क्या हकीकत होगी। आज ज़माना हर तरीके से हर एंगल से देख रहा है, समझ रहा है ये मायूसी के बादल किस पर छाए हैं, ये कौन है जो पेचोताप खा रहे हैं, ये अहले विलायत ये जो मजबूत खड़े दिखाई देते हैं मकावमत के साथ, सैयद हसन नसरुल्ला जो दिखाई देते हैं बादस ऐसे हालात के। हमें दिखाई देती हैं वो हस्तियाँ जो पहाड़ की मानंद खड़ी हैं, जिन्होंने मक्तले करबला से उम्मीद को लिया है। मक्तले करबला में यूँ तो बहुत से अफराद हैं जो उम्मीद तमाम अफराद हैं, किसी एक के ज़बान से एक ऐसा जुमला ना निकला कि जो नाउम्मीदी पर मबनी था। अजीज़ों मक्तले करबला से जो उम्मीद ली गई है, अस्सलामु अलैका या जबल सब्र, सलाम हो सब्र के पहाड़ जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा पर। वो बताती हैं मकावमत किसे कहते हैं, आज शाम के मुकाम पर, मुकाम शाम में ये मकावमत बताती है कि तस्लीम और रज़ाए परवरदिगार आलम के बाद हमें जो मिलने वाली नेमतें हैं वो उम्मीद हैं, हमें कोई शिकस्त नहीं दे सकता, कोई मैदान हो कोई भी मैदान हो। असीस मैं अर्ज़ करूँ तो फिर हम वो अफराद के जिनके लिए गैर आपको आकर, हमें गैरों की ज़रूरत नहीं है कि गैर आकर हमें बताएं, गैर आकर तशय्यों के बारे में जब तज़िया और तहलील करते हैं तो कहते हैं कि तशय्यों के पास कुछ ऐसा तो है कि ये कौम कभी मांद नहीं पड़ती, शिकस्त नहीं खाती, वो क्या है? उम्मीद। इन्नहुम यरौनहु बईदा व नराहु करीबा, गैर आपके आने को दूर देखते हैं, चाहने वाला आपके आने को करीब देखता है। और ये जो हम करीब देख रहे हैं ना, किसका आना करीब है? इमाम का आना करीब है। उम्मीदों का मरकज, मजलूमों की उम्मीद, परेशान हालों की उम्मीद, यमनियों की उम्मीद, इराकियों की उम्मीद, ईरानियों की उम्मीद, पाकिस्तानियों की उम्मीद, कुल जहान की उम्मीद, इमाम ज़मान। मैं और आप उम्मीद अफजा ज़िंदगी गुजारें, ज़रा कदम आगे बढ़ाएं, उम्मीद के हमरा आगे चलें। अर्ज़ करूँ बहुत से अवामिल हैं, पहली मुहर्रम कुछ अर्ज़ किए थे, आज मज़ीद कुछ अर्ज़ करूँ, जो कुछ अर्ज़ कर चुकी हूँ तेज़ी से गुजरूँगी। बहुत से अवामिल हैं जो इंसान को नाउम्मीद करते हैं, एक गुनाह इंसान को नाउम्मीद करता है। अजीज़ों गुनाहगार तरीन अफराद आले मोहम्मद के बारगाह में आते थे
क्योंकि ये रहमतें बेकरार हैं, उम्मीद लेकर आते थे, और जब कोई इनसे उम्मीद लेकर आए तो ये उसकी उम्मीदों को रद्द नहीं करते। हज़रत हूर मक्तले करबला की एक मिसाल है, मैं चंद मिसालें मज़ीद अर्ज़ करूँ। रसूल की बारगाह में आने वाला एक हबशी चेहरे पर नकाब डालकर रसूल की बारगाह में आकर बैठता है और अर्ज़ करता है, तन्हाई जब हो जाती है लोग चले जाते हैं, करीब आकर अर्ज़ करता है, या रसूल अल्लाह, खुदा मुझे बख्श देगा, क्या मुझे माफ़ी मिल सकती है? चेहरे पर नकाब डालकर आने वाला शख्स फ़ज़ाइल रसूल से अभी बहुत ज़्यादा आशना न था, चेहरे पर नकाब डालकर ये समझ रहा था कि रसूल नहीं पहचानते। रसूल अल्लाह तो दिलों के हाल से भी आगाह है। एक बार रसूल फरमाते हैं, इत्मीनान से बैठो, चेहरे पर से नकाब हटा दो। जब नकाब हटाता है तो ये हबशी कौन है? ये वो वहशी है कि जिसने हिंदा जिगरखोर के साथ, हिंदा ने इससे कहा था कि हज़रत हमजा के सीने पर नेज़े का वार करो, ये आया रसूल के पास। रसूल अल्लाह, रहमत बेकरार, रहमत कुल आलमीन, बख्शिश मिल सकती है, उम्मीद हर किसी के लिए। अजीज़ों, जो इस रास्ते में अगर चलना चाहता है, आए, उम्मीद, इस्लाम उम्मीद अफजा दीन है, सबके लिए दरवाजे खुले हैं। अजीज़ों, एक शख्स इसी तरह मस्जिद नबवी में दौड़ता हुआ रसूल के पास आता है, तमाम आदाब को मलूज खातिर रखते हुए, बरुए ताक रखते हुए एक बार आता है। गालिबन ये लिखा है कि शायद सलाम भी नहीं किया और सवाल किया, इतनी तेज़ी में है। अभी आदाब रसूल सिखा रहे हैं, अभी सूरह हुजरात की आयात आना बाकी हैं। सवाल क्या है? सवाल करता है कि रोज़े महशर हिसाब किताब किसके हाथ में होगा? सवाल इतना सा है, पूरी मजलिस देख रही है, क्योंकि किसी भी आदाब को इसने मलूज़ खातिर नहीं रखा, आके सिर्फ एक सवाल किया रसूल से, रोज़े महशर हिसाब किताब किसके हाथ में होगा? रसूल अल्लाह ने भी मुस्कुरा कर जवाब दिया, रहमत कुल आलमीन है, बड़े तहम्मुल है, जवाब दिया परवरदिगार आलम, अल्लाह वहदहु ला शरीक। जैसे ही रब्बुल इज्जत का नाम सुना, चेहरे पर मुस्कुराहट आई, पलटने लगा। रसूल ने रोक लिया, पूछा क्या सोचते हुए जा रहे हो? कहा मैंने सोच लिया है, समझ लिया है कि अगर खुदा हिसाब लेगा तो खुदा तो करीम है, और जब कभी कोई करीम हिसाब किताब पर आता है तो मग़फ़िरत और बख्शिश के साथ आता है, उम्मीद खुदा से। रसूल ने एक बार रोका और आंसू जारी थे रसूल खुदा के, रसूल फरमाए थे अकरमुल अकरमीन है, अकरमुल अकरमीन है, करीमों में सबसे बड़ा करीम परवरदिगार है। मैं और आप नाउमीद ना हूँ, नाउमीदी गैरों के लिए है, अपनों के लिए नहीं है। नाउमीदी के बादल गैरों पर छाएंगे, तशय्यों पर नहीं छाएंगे। दुआए इलाही आज़मल बला में अनकतार रिजा, एक जुमला आया है, उम्मीदें मुनकता हो रही हूँ, हो रही हैं। कोविड के सिलसिले ने बहुत से लोगों को नाउमीद कर दिया है, लेकिन मैं और आप गौर करें कि नाउमीदी गैरों के लिए, मेरे और आपके लिए नहीं है। हमारे पास बहुत सी मिसालें हैं, वो अवामिल के जिसके सबब से नाउमीदी होती है, उसमें एक अवामिल गुनाह, एक अवामिल कंपेयर करना अपने आप को दूसरों से। आले मोहम्मद कंपेयर नहीं करते थे, अबूज़र को सलमान से कंपेयर नहीं करते थे, सलमान को अबूज़र से कंपेयर नहीं करते थे, सबके दर्जात। हम भी मरहले तरबियत में जब औलाद की परवरिश करें तो ये ना कहें कि बेटा तुम्हारा कज़न इसी क्लास में है, देखो कैसा है, कंपेयर ना करें। बच्चों से उम्मीद अफजा गुफ्तगू की जाए, तरबियत में बच्चों के अंदर उम्मीद डाली जाए। आपने शायद सुना हो एल्बर्ट आइंस्टाइन का एक वाकया, कि जब ऐसा दिमाग, ऐसा बच्चा स्कूल के मरहले में पहुँचा, स्कूलिंग स्टार्ट हुई, माँ लेकर गई स्कूल, दूसरे दिन स्कूल से बच्चे को वापस जब बच्चा आया तो हाथ में उसके एक पर्चा था और लिखा हुआ था उस पर्चे पर खास एक पैगाम। बच्चा पढ़ खुद सकता नहीं था, माँ को दे दिया। माँ ने पढ़ा और देखा कि लिखा हुआ है कि आपका बच्चा इस काबिल नहीं है कि हम इसे पढ़ाएं, हम नहीं संभाल सकते आपके बच्चे को। माँ ने पर्चा संभाल के अपने पास रख लिया और कहा, बेटे तुम इतने इंटेलिजेंट हो, तुम इतने जीरक हो कि कोई स्कूल तुम्हारे लाइक नहीं है, कोई टीचर तुम्हें पढ़ाने काबिल नहीं है। माँ है जो बच्चों के अंदर उम्मीद डालती है, माँ है जो बच्चों के अंदर उम्मीद डालती है। वो कहता है बड़ा हो गया,
दिमाग भी कैसा पाया दुनिया जानती है। एक बार वो पर्चा सामने आया कि जिस पर लिखा था आपका बच्चा रेस्टिकेट किया जाता है, निकाल दिया गया है। माँ को सलाम किया, माँ उम्मीद डालती है। मैं अर्ज करूँ, उम्मीद डालने वाली, उम्मीद का पैगाम ऐसे हालात में मक्तले करबला से मेरे और आपके लिए आया है कि जब वहाँ पर तमाम अवामिल उम्मीद, तमाम वसाइल उम्मीद मुनक़ता हो रहे थे। इंसान की उम्मीदें कब मुनक़ता होती हैं? शदाइद मसाइब इंसान की उम्मीदें मुनक़ता हो जाती हैं। करबला में एक कतरा आब नहीं है, लेकिन हमें कोई नाउमीद दिखाई नहीं देता। करबला में हर कुछ लम्हों में एक जनाजा आया है, कोई नाउमीद दिखाई नहीं देता। करबला में लम्हा लम्हा हुसैन इब्ने अली ने ताने सुने हैं। इंसान के लिए सख्त है, दूसरे की बात इंसान को नाउमीद कर देती है। ताने सुने इमाम हुसैन ने, लेकिन इमाम हुसैन नाउमीद नहीं है। जनाब ज़ैनब ने ताने सुने हैं, जनाब ज़ैनब नाउमीद नहीं है। एक और अवामिल कि जो इंसान को नाउमीद करता है, रूटीन की लाइफ, ये मैं उलमा की ज़बान से आपके सामने अर्ज कर रही हूँ। रूटीन इंसान को नाउमीद कर देता है। अक्सर ख़वातीन, हम अक्सर कि रूटीन से, अब खसूसियत से इस रूटीन से हम बेजार हो गए हैं, थक गए हैं। अजीज़ आले मोहम्मद की ज़िंदगी क्या कहती है? आले मोहम्मद की ज़िंदगी कहती है 30 साल, 30 से 35 साल करसा बाद अस रसूल करसा। वो अली जो फसाहत व बलागत में कोई मिसल व नज़ीर ना रखता था, जो शुजात व हिम्मत में कोई मिसल व नज़ीर ना रखता था, जो कुरान की जमा आवरी में अपनी कोई मिसाल ना रखता था, वो अली दरवाज़ा बंद है। लोगों के दरवाज़े बंद है इस अली के लिए, अमीर मोमिनीन के लिए। लेकिन अली नाउमीद नहीं है, अली की जौजा नाउमीद नहीं है। एक एक दरवाज़ा खटखटा रही हैं। अजीज़ सातवें इमाम 14 साल कैद है। 11वें इमाम सामर्रा में फौजी छावनी के दरमियान में है। एक रिवायत ही कहती है जब 11वें इमाम को कैद खाने से आज़ादी मिली तो इमाम ने नहीं मालूम, वाकयान ये वो हैं कि ज़मीन व आसमान के माबैन हर शेख खुदा ने इनके लिए खल्क फरमाई, इनकी मोहब्बत ने खल्क फरमाई। इमाम ने दीवार जिंदान पर कुरान की एक आयत रकम की और इमाम बाहर आए जब एक बार जिंदान से आज़ादी हुई। कौन सी आयत? वो जो इसका मैंने आपके सामने तस्करा किया, युरीदूना, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, युरीदूना लियुत्फियू नूरल्लाहि बिअफवाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मा नूरहु। तुम चाहते हो नूर खुदा को अपनी फूकों से बुझा दो, खुदा अपने नूर को तमाम तक लेकर जाएगा। ये कैद खाने, ये सऊबतें, ये रूटीन, तशय्यो को नाउमीद ना करें, तशय्यो को नाउमीद ना करें। उम्मीद नाउमीदी गैर मायूसी कुफर के लिए है, काफिरों के लिए है। मैं अर्ज़ करूँ इंसान कैसे सफ़र करे, उम्मीद अफजा ज़िंदगी कैसे गुजारी जा सकती है? मक्तले करबला में बहुत सारे मवारद हैं। हज़रत हबीब कूफा से उन हालात में कि जब तमाम दरवाज़े बंद कर दिए गए थे, किसी को हुसैन की मदद के लिए आने की इजाज़त ना थी, बूढ़ा हबीब रात की तन्हाई में सफ़र करते हैं और हुसैन से मिल जाते हैं, आ जाते हैं। ये क्या चीज़ थी जो हबीब को यहाँ तक ले आई? उम्मीद है भाई, इरादा हमने बांध लिया, अब परवरदिगार तेरी ज़ात पे तवक्कुल करते हुए उम्मीद तुझसे लगाई, अब तू रास्ता हमारे लिए खोल दे। चंद एक मवारद अर्ज़ करूँ, बहुत कुछ उम्मीद के हवाले से अर्ज़ किया। दुनिया उम्मीद पे कायम है, इंशाअल्लाह कि मैं और आप, ये उम्मीद जिस पे दुनिया कायम है उसको हम पहचानते हैं। कायम है आले मोहम्मद, कायम है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आले मोहम्मद वाले मोहम्मद अल अजल वाकयान के वो हस्तियाँ के जब खुदा के हुजूर में इनके चाहने वाले जब मंजिल शहादत पर पहुँचते हैं,
सिप्त जाफर की याद आई। मंजिल शहादत पर पहुंचते हैं, चेहरे पे मुस्कुराहट है। शेख नमर इत्मीनान से सऊदी अरब में बहने वाले जितने भी खून आले मोहम्मद की राह में, असरा अलगमाम जैसी खातून व दीगर तमाम, जब बहने वाले खून खुदा की राह में बहते हैं तो एक इत्मीनान होता है। ये इत्मीनान क्या है? हम आएंगे वापस। कब आएंगे? उस उम्मीद के साथ हम वो चाहने वाले हैं, हम आज़ादार वो मानने वाले हैं कि हमारे पास दुआए अहद के चंद जुमले ऐसे मौजूद हैं, कफनी शाहिरन सैफी मुजर्रदन, हम आएंगे अपने कफन को संभाले हुए, तलवार हाथ में लिए हुए, तुम्हें कत्ल करेंगे इसी तलवार से। ये उम्मीद मेरे और आपके पास बाकी है अजीज़ों। सबसे जाफर कहते हैं, कायम आले मोहम्मद का सिपाही बनकर सर बकफ हो जा, तुझे खौफ व ख़तर किसका है? हो शयातीन व जमा या हो शरारो अशरार, आप जब सर पे सलामत है तो डर किसका है? अजीज़ों, नाउमीदी गैरों के लिए ला मोहम्मद वाले मोहम्मद वाले वाजी अली मोहम्मद वाजी फरज मजमीन। कलील से कलील तरीन तादाद, आप अपने किल्लत पे निगाना कीजिए, कलील से कलील तरीन तादाद भी हो लेकिन दीन इस्लाम इत्तेमाम तक पहुँचेगा। जंग अहद का एक नुक्ता बयान करूँ और चंद मजीद गुजारिशात। जंग अहद में कहने वाला कहकर शैतानी आवाज़ से अपनी आवाज़ को मिलाकर ये नारा बुलंद कर रहा था, रसूल मारे गए। जैसे ही कहा रसूल मारे गए, एक बर्जस्ता तरीन तारीख की शख्सियत ने कहा, अगर रसूल मारे गए तो फिर लड़ने का क्या फ़ायदा? वापस सी के लिए कदम बहुत तेज़ी से मैदान से भागने के लिए तैयार हो गए। अमीर अल-मोमिनीन फरमाने लगे, अगर रसूल नहीं रहे तो फिर जीने का क्या फ़ायदा? और फिर उसके बाद मौला ने फौरन फरमाया कि अगर खुदा का रसूल तुम्हारे, कुरान भी कहता है, अगर खुदा का रसूल तुम्हारे दरमियान में ना रहे तो क्या वापस पलट जाओगे? वापस पलट जाओगे? नहीं, खुदा तो बाकी है, दीन खुदा बाकी है। अक्सर हमारे कुछ जुमले ऐसे हैं कि जब हम ये कहते हैं, अगर आप ना होते तो मेरा क्या होता, अरे खुदा ना होते तो हमारा क्या होता? खुदा ने आपको वसीला बना के मेरे और आपके लिए अगर कोई हमारी मदद करे। अजीज़ों, करबला बताती है कि तमाम असाब व अक्रबा निगाह इमाम हुसैन की जानिब कि इमामत बच जाए, क्योंकि इमामत सरापा दीन है। लेकिन जब इमाम हुसैन दुनिया से इस मरहले में सुरखरू होकर खुदा की बारगाह में पहुँचे तो उस वक्त भी कोई नाउमीद नहीं था। उस वक्त भी कमर कसे हुई खवातीन के, जिनके लिए इमाम ने फरमाया था, वस्तईदु लिल बलाए वल मुसीबा इन्नल्लाहा हाफिज़ुकुम व हामीयुकुम, खुदा तुम्हारा हामी है, खुदा तुम्हारा नासिर है, उम्मीद बाकी है, दिन खुदा बाकी है। अजीज़ों, बहुत से अवामिल आपके लिए बयान किए कि जो उम्मीद अफजा हैं, मोमिन की ज़िंदगी उम्मीद अफजा होनी चाहिए। लेकिन रिवायत मासूमी कहती है दो तरह की उम्मीदें हैं, एक उम्मीद सादिक, एक उम्मीद काज़िब। उम्मीद सादिक सच्ची उम्मीदें जो पूरी होंगी, लाजमी पूरी होंगी। एक कुछ उम्मीदें हैं जो उम्मीदें काज़िब हैं, झूठी उम्मीदें हैं। झूठी उम्मीदें नहीं होनी चाहिए, सच्ची उम्मीदें होनी चाहिए। क्या फ़र्क है? आले मोहम्मद के बुग़्ज़ को रखते हुए खुदा की बारगाह में पहुँच कर शिफात तलब करना उम्मीद काज़िब है, झूठी उम्मीद है। बहुत सी उम्मीदें, उम्मीद काज़िब तीन तरह से बयान की गई, मैं आपके सामने वो तीनों इंशाअल्लाह बतुफ़ैले तवस्सुल आले मोहम्मद आपके लिए बयान करूं। उम्मीद काज़िब कौन कौन सी उम्मीदें हैं? अव्वलन, इंसान किसी के साथ कोई मामला करे और उसे डॉक्यूमेंट ना करे, उसे डॉक्यूमेंटेशन में ना लाए, रिटन ना करे, ब्लैक एंड वाइट ना करे, लिखे नहीं, सनद और मदरक ना रखे और फिर खुदा से उम्मीद लगाए। नहीं, इस्लाम प्रैक्टिकल दीन है। इस्लाम ये कहता है कोई मामला करो तो एक बार लिख लो, लिख लो। इमाम सादिक के फर्जन हज़रत इस्माइल के, जिनका इंतकाल इमाम की ज़िंदगी में हुआ, और जब इंतकाल हुआ तो इमाम ने कब्रिस्तान से पहले पहले तीन बार ज़मीन पर रख कर इमाम ने सबको चेहरा दिखाया, कफन खोला, चेहरा दिखाया और पूछा कि कौन है जो इस गहवारे में लेटा हुआ है? सब ने कहा, आपका फर्जन इस्माइल, मुतदयन तरीन, दीनदार तरीन शख्सियत। मैं तफसील से इसलिए जिक्र कर रही हूँ क्योंकि समझती हूँ यहाँ बताना, वही इस्माइल के बाद अस इनके इंतकाल के जो इमाम की ज़िंदगी में हुआ, एक तबका इस्माइली फ़िरका बनाता है और कहता है इस्माइल दुनिया से चले गए, वही इमाम थे, जबकि इमाम ने 12 मुशाहिदा कराया। दीनदार बकी में इनका
इनकी मरकद है, इनकी कब्र मुतहर है। लेकिन एक बार ज़िंदगी में हज़रत इस्माइल अपने बाबा से सवाल करते हैं, बाबा फ़ना शख्स मुझसे मुसलसल माल मांग रहा है, पैसे मांग रहा है। इमाम ने हालो कैफियत पूछी, इमाम ने फरमाया फासिक है, जो तुमसे मांग रहा है फासिक है, अगर दो भी तो लिखवा लेना, गवाह ले लेना। लेकिन इस कदर वो पीछे पड़ा कि इस्माइल ने दे दिए पैसे फला को। और जब पैसे दे दिए तो कुछ दिन बाद इमाम कहते हैं मैंने अपने फर्जन को खाने काबा के गलाफ से को थामे हुए देखा कि इस्माइल रो रहे हैं। मैंने पूछा इस्माइल क्या हुआ, कहा बाबा वो पैसे वो माल जो उसको दिया था उसने वापस नहीं किया। इमाम ने फरमाया उम्मीद काज़िब के साथ खुदा से क्यों तलब करते हो, जब दुनिया में इंसान काम करे कोशिश करे अपना काम तो पहले पूरा करे, उम्मीद काज़िब ना हो अजीज़ो, डॉक्यूमेंटेशन हो। आले मोहम्मद मासूम इमाम मस्जिद में आते हैं अपनी सवारी को कूठे से बांधते हैं, पहले कूठे से तो बांधा जाए फिर खुदा से उम्मीद लगाई जाए अजीज़ो। दूसरी उम्मीद, अगर कोई शख्स हक़ुल नास गस्प करता है, खसूसियत से जो रिवायत में जुमला है वो ये है कि अगर कोई अपने हमसर को परेशान करता है, हमसर शोहर भी हो सकता है, हमसर बीवी भी हो सकती है, मामलात दुरुस्त होने चाहिए, ये मामलात बहुत ज़रूरी है कि दुरुस्त हों। तशय्यु की बुनियाद ख़ानदान पर है, ये दीन है ख़ानदान शजरा तैयबा, ये दीन एक ऐसे ख़ानदान से हमने लिया है कि जिसमें इत्तेहाद है, जिसका मरकज़ खातून है, जो मैदान मुबाहिला में बताती हैं कि पंजतन अजीज़ों ये हमारे ख़ानदानी मसाइल हमारे दरमियान में नहीं होने चाहिए थे, गैरों के मसले थे। यहाँ पर इंसान मोमिन कामिल मोमिन अजीज़ों, अगर कोई अपने हमसर के साथ बदखुल्की बुराई बदमिजाजी का इज़हार करता है, खुदा से अगर जितने भी उम्मीदें लगा ले खुदा उसकी उम्मीद को पूरा नहीं करेगा। कोशिश करें मामला दुरुस्त हो। अगर कोई इसराफ करता है और फिर खुदा से तलब करता है माल मजीद, तो खुदा उसकी उम्मीद पूरी नहीं करेगा। एक बार बारगाह आले मोहम्मद पे दुरूद भेजेगा, अजीज़ान इसलिए अर्ज़ करूँ कि इंशाअल्लाह मेरी और आपकी उम्मीदें उम्मीदें सादिक हों, अमल के साथ उम्मीदें हों। जिसको सूरह कहफ़, फिर अर्ज़ करूँ सूरह कहफ़, अक्सर अज़ाखानों में कुरान खोल कर सूरह कहफ़ खोल कर रखी जाती है। हमारे यहाँ का दस्तूर अमल है, रस्म रिवाज और बाकी चीज़ें, इस्लाम ने मना भी नहीं किया, लेकिन कोशिश ये की जाए इन अय्याम में सूरह कहफ़ ज़रूर पढ़ी जाए, ज़रूर मुतालिया की जाए। अज़ीज़ों सूरह कहफ़ की आखिरी आयत, कुरान ये कहता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत खूबसूरत तरीन आयत, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फ़मन काना यरजू लका रब्बहु, बस अगर कोई भी उम्मीदवार है लिका रब्बहु अपने रब से मुलाकात का, हम सब उम्मीदवार हैं, नहीं भी हैं तो भी मिलना है, लेकिन उम्मीद के साथ मिलना है तो ये खूबसूरत के खूबसूरती है। बस कुरान ही कहता है फमन कान यरजू लका रब्बहु फलियामल, बस जो भी उम्मीदवार है खुदा से मुलाकात का बस अमल करे, अमल ही नेक करे, नेक अमल अंजाम दें। अगर नेक अमाल करेंगे इसके साथ साथ, ये गैरों का था कि हज़रत ईसा दुनिया से गए सलेब पे लटकाए गए, तमाम के गुनाह अपने सर लिए और सबको बख्शवा गए, तशय्यु का ये दीन नहीं है। इमाम हुसैन मक्तले करबला से कहते हैं तमाम कोशिश तमाम तवानाई को सर्व कर दो फिर खुदा से उम्मीद लगाओ, तमाम नेक अमाल खुदा के हुजूर में करो फिर खुदा से उम्मीद लगाओ, फिर खुदा तुम्हारी उम्मीद को मुनक़ता होने नहीं देगा, खुदा तुम्हें रुसवा नहीं होने देगा, खुदा तुम्हें दुनिया और आखिरत में कामयाब करेगा। अजीज़ों बस एक आखिरी हदीस और इंशाअल्लाह मसाइब की जानिब कोशिश करूँगी कि मैं और आप इन अय्याम में कि हालत और हालात दिगरगुं होते चले जा रहे हैं, कभी कोविड का मसला कभी बारिश का मसला, शिया मायूसी का नाम नहीं है, तशय्यु मायूसी का नाम नहीं है। अपने अंदर उम्मीद, वक्त के इमाम से उम्मीद, जब भीगते हुए मजलिस में आए तो देखें कौन आपको देख रहा है। कल भी इसी मेंबर से अल्लामा ने भी इस जुमले को अर्ज़ किया, इमाम रज़ा की ज़्यारत में मखसूसी तौर पर मैंने मुतालिया किया, इसलिए अर्ज़ कर रही हूँ। इमाम फरमाते तशहदो मुकामी, मैं गवाही देता हूँ आप मेरा मुकाम देख रहे हैं, तस्मा वो सलामी,
तस्माओ कलामी व तरद्दो सलामी। मैं कहता हूँ, मैं दवाई देता हूँ, आप मेरा मुकाम देखते हैं, मेरा सलाम सुनते हैं, मेरी बात सुनते हैं, मेरे सलाम का जवाब देते हैं। हम तो उनके हुजूर में जी रहे हैं, हम उनके हुजूर हम कैसे गाफिल हो सकते हैं, हम कैसे नाउमीद हो सकते हैं, जिनका साया हमारे सरों पे सलामत है, हम कैसे नाउमीद हो सकते हैं। अजीज़ों, मक्तले मैदान करबला, कोशिश तो दुश्मन ने ये की कि उम्मीद का हर चिराग गुल कर दे। यहाँ हुसैन ने कोशिश की कि अपने घर की हर चिराग गुल कर कर चिराग दीन इलाही रोशन कर दे। इसलिए कहा गया हुसैन मिसबाहुल हुदा है, हुसैन हिदायत का चिराग है। इसलिए कहा गया हुसैन सफीनतुन निजात है, और वो वैसा सफीना है कि जैसे सबसे ज़्यादा सुरअत वाला सफीना, बहुत तेज़ी से लेकर जाएंगे इमाम, बहुत तेज़ी से, जो भी इस सफीने में सवार हुआ बहुत तेज़ी से सफ़र करेगा, बरज़ख पुल सिरात आसान हो जाएगी। बस मेरा और आपका सलाम हो। तमाम मुकामात मक्तले करबला के ऐसे थे कि जिसमें इंसान, आम इंसान ये तसव्वुर करता है कि अब तो सब ख़त्म हो गया। खुसूसियत से आज जिस जवान का तस्करा सुबह से लेकर रात तक मैं और आप सुनेंगे, इस जवान की हैसियत क्या है, इसका मुकाम क्या है। जनाब ज़ैनब फरमाती हैं, जब भी कभी हम मगमूम होते, गम इंसान के अंदर मायूसी को लेकर आ रहा होता है अजीज़, लेकिन ये जो गम आले मोहम्मद है, मासूम फरमाते हैं, इसकी इंतहा निशात है, ये इंसान को तवाना कर देता है। भी फरमाती है, जब हम कभी किसी मुसीबत में होते तो हम औलाद इमाम हुसैन को जमा करते, और खुसूसियत से हज़रत अली अकबर का तस्करा है। चेहरे अली अकबर को देखते हमारी मुसीबत बरतरफ हो जाती है। कौन है ये जवान, क्या अजब इसकी हस्ती है। हुसैन फरमा रहे हैं इसके लिए, वक्त का इमाम फ़कत बहैसियत बाप नहीं फरमा रहे थे कि मेरा अकबर सीरत में, किरदार में, रफ्तार में, गुफ्तार में हम शक्ल मुस्तफ़ा हैं। अजीज़ हुसैन के घर का वो चिराग, गिरा कदर चिराग, हुसैन के घर की वो अजीम कुर्बानी कि जिसको हम ये कह सकते हैं कि जब खुदा ने हज़रत इब्राहीम से कुर्बानी ली तो एक नहज पर पहुँच कर खुदा भी देख रहा था, खुदा फरमा रहा था बस ए इब्राहीम वफ़दे ना हो बेज़िबन अजीम, हम इसको अजीम कुर्बानी में तब्दील कर देंगे। मक्तले करबला की हर कुर्बानी अजीम थी, लेकिन ये जो बाप और बेटे का वाकया था ना, ये मक्तले करबला में इमाम हुसैन और हज़रत अली अकबर व अली असगर कासिम और मोहम्मद के हुजूर में के वाकयात में हम मुशाहिदा कर सकते हैं हुसैन के दिल पे क्या गुजरी। मेरा और आपका सलाम बहुजूर खानवादा आल मोहम्मद। एक वक्त आया कि जब इमाम करीब करबला हो रहे थे, राह में इमाम ने सर झुकाया, आया इस तर्जा की तिलावत की, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आयत का तिलावत करना था कि अली अकबर ने बाबा से सवाल किया, बाबा क्या फिर किसी की खबर शहादत आप तक पहुंची? देखिए, शहादत की किसी की खबर, किसी से दुनिया के जाने की खबर इंसान कदम रोक देती है ना, उम्मीदी और मायूसी को इंसान के अंदर लेकर आ जाती है। लेकिन करबला ये बताती है कि खबर शहादत आ रही थी और कदम आगे बढ़ रहे थे, कदम आगे बढ़ रहे थे, और ऐसा जवान इमाम हुसैन से सवाल करता है। इमाम ने फरमाया, नहीं अकबर अभी खबर गम नहीं आई, यानी इस रास्ते में जनाब मुस्लिम इब्ने अकील, जनाब हानी इब्ने उरवा व दीगर इमाम के चाहने वालों की खबर आई, शहादत पहुंच रही थी, लेकिन इसी असना में इमाम ने फरमाया, नहीं अकबर अभी खबर शहादत नहीं आई, मैंने हातिफ गैबी की निदा को सुना कि ये काफिला रवा दवा है, मौत इसका ताकुब कर रही है। मैंने वो अवामिल के जो आपके सामने बयान करने थे कि कौन से अवामिल इंसान के नाउमीदी लेकर आते हैं, इसमें इंसान का अपनी मौत को याद कर कर डरना इंसान को नाउमीद कर देता है। लेकिन जब अकबर मौत का तस्करा सुनता है, करबला का जवान मौत का तस्करा सुनता है, तो अकबर फरमाते हैं, बाबा क्या हम हक पर हैं? अगर हक पर हैं तो उम्मीद बाकी है,
हक पर हैं तो सब कुछ बाकी है। अजीजों, इमाम फरमाते हैं अकबर, बेशक शेख मुतारी कहते हैं कि इमाम ने जब अपने फर्जंद से सवाल को सुना तो इमाम जीन पे सवार थे, इमाम ज़मीन पर आए, चेहरे अली अकबर को अपने हाथों में लिया, माथे का बोसा लिया और फरमाया, अकबर तुम्हारा सवाल इस कदर खूबसूरत है, तुम्हारा अंदाज इस कदर खूबसूरत है कि मुझे अपने बाबा की याद आई। देखो अकबर, जंग सिफीन में मेरा बाबा तन्हा लश्कर का रात के वक्त मुशाहिदा कर रहा था कि कहाँ कहाँ से दुश्मन घात लगाकर हमला कर सकता है। इसी असना में मेरा भैया हसन बाबा के पास आते हैं और फरमाते हैं, बाबा ये दुश्मन बहुत पस्सिफत है, छुपकर हमला करेगा। एक बार मेरे बाबा अपना रुख हसन मुश्तबा की जानिब फेरते हैं, ये सवाल और जवाब हमारे लिए था, एक बार फेरते हैं और फरमाते हैं, हसन बताओ क्या हम हक पर हैं? अगर हक पर हैं तो फिर मौत की क्या परवाह? अकबर तुम्हारा अंदाज ऐसे ही है। इमाम ने क्या दुआ दी? सलाम हो उस हुसैन पर कि जिसके लिए गरीबुल गुराबा का लफ्ज इस्तेमाल किया गया। कायनात का अमीर है, कायनात के अमीर का बेटा है। इमाम ने दाएं और बाएं जानिब देखा और फरमाया, अकबर मेरा दिल चाहता है कुल कायनात तुम्हारे इस अंदाज और इस सवाल की नजर कर दूं, तुम्हारे कदमों में रख दूं। वाकईन ये हुसैन का फर्जंद है, हमारा सलाम हो। शब आशूरा, तमाम माएँ सुरखरू, तमाम माएँ इत्मीनान उम्मीद के साथ अपने बच्चों को दर्स दे रही थी। अकबर की माँ खुश होकर ये कह रही होंगी, जनाब ज़ैनब ये कह रही हूँ कि बेटा इस दिन के लिए परवान चढ़ाया था, बेटा आज के दिन के लिए पैदा किया था। बस मक्तले करबला में अकबर की आमद कब है? तरतीब है मक्तले करबला, मुनज़्ज़म है मक्तले करबला। रिवायत ये कहती है कि सबसे पहले बादस अज़ान अली अकबर, बाबा की खिदमत में अली अकबर आकर खड़े हुए और इमाम ने फरमाया, तकदुम वलदी, मेरे बेटे कदम आगे बढ़ाओ। अजीज़ों, जो पहले ही मरहले में अपने अकबर को भेजने का हौसला रखता हो वो हुसैन इब्ने अली है। अजीज़ों, इस मरहले में असहाब आते हैं और फरमाते हैं, आका अकबर नहीं जाएगा, आपकी औलादों में से अकरबा में से उस वक्त तक कोई नहीं जाएगा जब तक हमारे जिस्मों पर हमारे सर सलामत हैं। इस मरहले में अजीज़ों, इस अजीम क़ुरबानी असहाब इमाम हुसैन व अलल अरवाहिल्लती हल्लत बेफनाइक। अजीज़ों, असहाब जाते हैं फिर ये फ़र्जंद इमाम की बारगाह में आता है। रिवायात ये कहती हैं कि इमाम कौन है? इमाम में हुसैन फ़ख्र इब्राहिम हैं। इमाम ने सरापे अली अकबर पर निगाह डाली, आंखों में आंसू थे लेकिन बहे नहीं। हुसैन का हौसला है, हुसैन की अजमत है, हुसैन की जलालत है, हुसैन की शुजात है, हुसैन का सब्र है, फर्जंद फातिमा है। बस मेरा और आपका सलाम हो। कहीं रिवायात ये कहती हैं इमाम ने फरमाया कि पहले ज़रा हरम की ख़वातीन से रुख्सत ले लो, वो हरम की ख़वातीन जिनमें जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह सर फहरिस्त की, जो फरमाती थी कि जब कभी मुश्किल में होते थे अकबर की ज़ियारत करते थे। मैं कहूँ इस मुश्किल में अकबर सबसे पहले आए और जानू अदब तय कर कर फूफी से सवाल किया, फूफी अम्मा मैं अजीज़ हूँ या फर्जंद फातिमा? कौन अजीज़ है आपकी निगाह में? बीबी समझ गई तरबियत यही थी, इस तरबियत का हक यही था कि अकबर आए और इजाज़त तलब करें। बीबी ने फरमाया, तमाम दुनिया हुसैन पर औलाद फातिमा पे कुर्बान हो, अकबर जाओ, इसी दिन के लिए तरबियत की थी, इसी दिन के लिए पाला था। बस मेरा और आपका सलाम हो। मक्तले करबला में अली अकबर की आमद थी, शबी रसूल थे और इमाम हुसैन का हाथों को बुलंद करना था और इमाम ने फरमाना ये था कि परवरदिगार अब मैं उसको भेजता हूँ जो सीरत में किरदार में रफ्तार में हम शक्ल मुस्तफ़ा है। परवरदिगार तू गवार है ना। बस मेरा और आपका सलाम हो। यहाँ अकबर आगे बढ़े, कई रिवायातें कहती हैं कि हुसैन पीछे पीछे अपने इस जवान को देख रहे हैं। अकबर आते हैं, रिवायत ही कहती है अकबर दो बार पलटे, एक बार बाबा से फरमाया, बाबा रुख्सत ली है आपसे? इमाम फरमाते हैं, खुदा तुम्हारा इस जैसा फर्जंद हो, अकबर जैसे फर्जंद हो। कहीं एक रिवायत ही कहती है कि अकबर वापस पलटते हैं और बाबा से कहते हैं, बहुत तशना लब हूं बाबा, एक घूट पानी। इमाम अपनी
अकबर के सामने ज़बान आप हलकूम में डलवाते हैं, बाबा आपकी ज़बान मुझसे ज़्यादा सूखी हुई है। ये वो मसाइब हैं, ये वो चीज़ें जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा बयान इसलिए की गई, देखो करबला क्या है अजीज़ों। बस जब अकबर जाते हैं तो फ़कत कासिम नहीं थे कि जिनको जिनके लिए कोशिशें थीं, रवायत ये कहती है कि हज़रत अली अकबर पर इतने वार किए कि अकबर ने एक बार अपने आप को अपने रहवार पर गिरा दिया और फरमाया ऐ मेरे रहवार, मुझे मेरे बाबा की निगाहों से दूर ले चल, मेरा बाबा कैसे देखेगा कि ये उम्मत मुझ पे वार करती है, बस मेरा और आपका सलाम हो। अकबर पर नेज़े तबर और तलवारें आकर टूट रही थी, सलाम हो हमारा इमाम हुसैन के हुजूर में। हुसैन जब असहाब के लाशें लाए हैं, फौज अश्किया पंजों के बल खड़े होकर हुसैन के हौसले को देखती थी। कई उलमा रिवायत करते हैं जब अकबर को तलाश करने की बारी आई, फौज अश्किया खाक उछालती थी, पूछती थी बताओ हुसैन तुम्हारा अकबर कहाँ है। हुसैन फरमाते थे अकबर सदा देते रहो, अकबर कहते रहते अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्ला, बाबा यहाँ हूँ, बस मेरा और आपका सलाम। इमाम के हुजूर में पहुँचे अली अकबर के लाशे पर, एक रिवायत ये कहती है कि इमाम ने सराहने बैठ गए और फरमाया अकबर तुम्हें मालूम है मेरा बाबा आ गया, मेरी माँ फातिमा तुज़ारा आ गई, मेरा नाना आ गया, नाना के पीछे कुल अंबिया दम बखुद खड़े हैं, हौसला देख रहे हैं, हमारा सलाम हो। कुछ मुकामात हैं जब इमाम ने आवाज़ बुलंद की, ऐ खेमे अथार के बच्चों आओ मेरी मदद करो, हमारा सलाम। लाश अकबर नहीं मालूम बूढ़े कांधों पर हुसैन कैसे लाए, लाकर हरम में रखी, और जब हरम में लाश अकबर रख दी। रवायत ये कहती है, इन ख़वातीन को बारह अर्ज़ करूँ, ख़वातीन करबला को समझने में गलती ना हो, एक बार बीबियाँ आईं जनाब ज़ैनब आईं, एक रिवायत के मुताबिक जनाब लैला अजीज़ों, आकर इस लाश अकबर पर क्या मातमदारी, खुदा आपको ज़ियारत कराए ख़याम गाहे इमाम हुसैन की। पहला एहसास जो ख़याम गाहे इमाम हुसैन, आप जाकर ख़याम गाह की जब ज़ियारत करेंगे, पहला एहसास उस खेमे में कि जिसमें हर दो मिनट में एक लाशा, हर पाँच मिनट में एक लाशा आया हो, पहला एहसास ये आता है कि यहाँ खुदा ने वह अनजल सकीना तो अलल मोमिनीन, खुदा ने मोमिनीन के कुलूब में सकीना कैसे नाजिल किया है, वहाँ मुशाहिदा किया जा सकता है। लाश अकबर रखी थी और बीबियाँ फरमा रही थी अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन्ना हाजल कुर्बान, हमारा सलाम हो। शबीए पैगंबर का सर अक़दस नोके नेज़ा पर बुलंद हुआ, बीबियों की जबान पर अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन्ना हाजल कुर्बान। मातम इमाम हुसैन।